अगर आप एक इंस्टाग्राम यूजर्स हो तो ये वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ इंस्टाग्राम के अंदर और इंस्टाग्राम रील्स के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स को काफ़ी पर्सन को फेस करना पड़ रहा है। जैसे कि कुछ लोगों को तो ये प्रॉब्लम आ रही है, जैसे वो रील्स के अंदर जा करके वीडियो को स्क्रॉल करके देखते हैं तो कोई वीडियो उनको पसंद आ जाती है, उसको वो डाउनलोड करना चाहते हैं विद म्यूजिक के साथ में। तो जैसे ही वो उसको शेयर पर क्लिक करते हैं और उसको स्टोरी तक ले जाते हैं तो वहाँ पर एक डाउनलोड का ऑप्शन आया करता था। कुछ लोगों का तो वो गायब हो गया है, लेकिन कुछ लोगों का डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन वो जो वीडियो जब डाउनलोड होती है उसमें म्यूजिक की आवाज़ नहीं आती है। तो ये कुछ लोगों की ये प्रॉब्लम है। कुछ लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि जैसे ही हम इंस्टाग्राम की स्टोरी को लगा रहे हैं तो वहाँ पर स्टोरी लगाने के बाद जब हम उसमें जो है सॉन्ग वगैरह को ऐड करते हैं तो सॉन्ग की आवाज़ शुरू में आती है, लास्ट में नहीं आती है, बीच में से सॉन्ग गायब हो जाता है, कभी कभी पूरे सॉन्ग की आवाज़ नहीं आती है। ये प्रॉब्लम आ रही है। कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही है कि वो अपनी इंस्टाग्राम रील्स की वीडियो को रील्स पर तो शेयर नहीं करना चाहते, लेकिन वहाँ पर रील्स क्रिएट करते हैं और उसको डायरेक्ट अपनी गैलरी के अंदर जैसे वो सेव करते हैं तो वहाँ पर जो है वो विदाउट म्यूजिक के साथ में डाउनलोड हो रही है, विद म्यूजिक के साथ में वो डाउनलोड नहीं हो रही है। तो ये इस तरह की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है काफ़ी पर्सन को। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, इन सभी प्रॉब्लम को आप कैसे सोल्व कर सकते हो, ये प्रॉब्लम्स क्यों आई हैं, इन सभी पर जो है इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। आपकी जो ये प्रॉब्लम है इनको मैं बताऊंगा कि कैसे आपको इनको सोल्व करना है। तो वीडियो को आपको बिना स्किप किए एंड तक देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिद एसएस यूट्यूब चैनल। चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंस्टाग्राम के अंदर जो है प्रॉब्लम्स चल रही है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि प्रॉब्लम्स क्यों चल रही है, क्या वजह है इसकी। इंस्टाग्राम के अंदर और इंस्टाग्राम रील्स के अंदर जो है अपडेशन चल रही है, जो कि न्यू फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलने वाले हैं। तो आपको जो है इंतजार करना है इंस्टाग्राम के न्यू अपडेट का। जैसे ही न्यू अपडेट आता है उसी के साथ साथ आपकी जो ये प्रॉब्लम्स है वो सोल्व होती चली जाएंगी। इंस्टाग्राम के अंदर जब भी कभी कोई न्यू अपडेट आता है, न्यू फीचर्स ऐड होता है तो इंस्टाग्राम के अंदर बग आ जाता है और टेक्निकल फॉल्ट यहाँ पर जो है आ जाता है, जिस वजह से हमें इस तरह की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो आप ये समझ गए होंगे कि हमें इस तरह की प्रॉब्लम्स को क्यों फेस करना पड़ रहा है। बात करते हैं कि ये जो प्रॉब्लम्स हमें आ रही हैं अब हम इनको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाते हो और वहां पर म्यूजिक की आवाज़ शुरू में आ जाती है, लास्ट की गायब हो जाती है, बीच में आ जाती है या फिर शुरू की गायब हो जाती है, इस तरह की प्रॉब्लम्स अगर आपकी है तो इस प्रॉब्लम को सोल्व आप नहीं कर सकते। कोई भी इसका तरीका नहीं है, ये आने वाले अपडेट के साथ ही फिक्स होगी। आपको जो है बस वेट करना है अपडेट का। अपडेट आते ही अपने इंस्टाग्राम को अपडेट करें और उसी के साथ आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। बात करते हैं कि अगर आप अपनी रील्स वीडियो बनाते हो और उसको रील्स पर शेयर नहीं करना चाहते हो, आप उसको डायरेक्ट गैलरी के अंदर सेव करना चाहते हो विद म्यूजिक के साथ में, तो आप ये बिल्कुल कर सकते हो। इसका सॉल्यूशन है, मैं आपको एक तरीका बता देता हूं, उसको आपको फॉलो करना है। उसके बाद में आप अपनी रील्स की वीडियो को जो है डायरेक्ट अपनी गैलरी के अंदर सेव कर पाएंगे विद म्यूजिक के साथ में। उसका तरीका यह है कि आप अपनी जब रील्स वीडियो बनाते हो तो रील्स वीडियो को रील्स पर तो शेयर ना कीजिए और ना ही ड्राफ्ट के अंदर सेव कीजिए। आपको जो है उस रील्स वीडियो को करना क्या है, वो जो रील्स वीडियो होगी उसको स्टोरी पर शेयर करना है। अब आप ये सोच रहे होंगे स्टोरी पर शेयर करेंगे तो सबको दिख जाएगी, नहीं। आपको जो स्टोरी लगानी है वो क्लोज फ्रेंड के साथ में लगानी है। आपको एक स्टोरी क्रिएट करनी है, वहां पर एक नीचे ऑप्शन आता है एक पब्लिक का और एक क्लोज का। तो आपको जो स्टोरी लगानी है वो वीडियो की वो लगानी है आपको क्लोज फ्रेंड के साथ में। किसी को भी आप जो है वहां पर मेंशन कर सकते हो, किसी के भी साथ में लगा सकते हो, फैमिली मेंबर, अपना भाई बहन, जो भी आप लगाना चाहो, या फिर आपके पास में कोई एक्स्ट्रा अकाउंट होगा उसमें भी आप लगा सकते हो। तो आप इस तरह से उस रील्स की वीडियो को स्टोरी पर शेयर करेंगे। जैसे आपकी वो स्टोरी लग जाएगी उसके बाद में स्टोरी पर जाएंगे, वहां पर एक डाउनलोड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद में होगा क्या कि आपकी जो वो वीडियो होगी विद म्यूजिक के साथ में आपकी गैलरी के अंदर डाउनलोड हो जाएगी। बात करते हैं कि अगर आप रील्स के ऑप्शन में जाकर के वीडियो को स्क्रॉल कर करके देखते हो, वहां पर आपको कोई वीडियो पसंद आ जाती है और आप जो है उस वीडियो को पहले कुछ इस तरह से डाउनलोड कर लिया करते थे, उस वीडियो के शेयर पर क्लिक करते थे और शेयर पर क्लिक करने के बाद में वो वीडियो आपकी स्टोरी पर चली जाती थी। वहां पर कॉर्नर में ऊपर में एक डाउनलोड का ऑप्शन आता था, उस पर क्लिक करके आप उसको डाउनलोड कर लिया करते थे। लेकिन यहां पर कुछ लोगों को तो वो डाउनलोड का ऑप्शन ही नहीं दिख रहा है, वहां से वो गायब हो गया है। कुछ लोगों की ये प्रॉब्लम है और कुछ लोगों की ये प्रॉब्लम है कि वो जो रील्स की वीडियो है, जब आप वो डाउनलोड का ऑप्शन तो आ रहा है उसको डाउनलोड कर लेते हैं, लेकिन गैलरी के अंदर जाने के बाद में उसका म्यूजिक जो है चला जाता है। इसका भी सॉल्यूशन मैं इसी वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं। डिस्प्ले पर मैं आपको एक एप्लीकेशन का जहां पर जो है एक पिक्चर दिखा रहा हूं एप्लीकेशन की, इसका नाम है स्नैपट्यूब एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को आप जो है डाउनलोड कीजिए, या आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगी, आपको ये गूगल पर मिल जाएगी। इसको डाउनलोड कर लीजिए, इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद में आपको जो है किस तरह से इसको यूज करना है मैं आपको बता देता हूं। जैसे किसी भी वीडियो को आप डाउनलोड करना चाहते हैं विद म्यूजिक के साथ में अपनी गैलरी के अंदर, तो आप क्या करेंगे,
उस वीडियो के लिंक को कॉपी करेंगे, रील्स के अंदर जाकर के उस वीडियो के लिंक को कॉपी करेंगे। उसके बाद में जो है इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने एक पॉपअप खुल करके आ जाएगा डाउनलोड का। डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और आपकी जो ये वीडियो है विद म्यूजिक के साथ में आपकी गैलरी के अंदर 100% डाउनलोड हो जाएगी। तो गाइज इस तरह से आप जो है इस प्रॉब्लम को भी सोल्व कर सकते हो। और बात करते हैं कि अगर आपकी जो है ड्राफ्ट की वीडियो है, जो रील्स होता है उसका जो ड्राफ्ट है, अगर वो ड्राफ्ट की वीडियो आपकी ओपन नहीं हो रही है या फिर जो है आपकी जो ड्राफ्ट की वीडियो है वो वहां पर जो है डाउनलोड नहीं हो पा रही है, तो ये भी प्रॉब्लम आने वाले नेक्स्ट अपडेट के साथ में फिक्स होगी। इसका भी कोई सॉल्यूशन नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इसका भी कोई सॉल्यूशन नहीं है। ये आने वाले अपडेट में फिक्स होगी ऑटोमेटिकली, जो कि आप जो है जैसे ही अपडेट आएगा उसको अपडेट कर लीजिएगा, उसके बाद में ये आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो मैंने आपको बता दिया है जो चीज़ का सॉल्यूशन था इस वीडियो में बता दिया। जिस चीज़ का सॉल्यूशन नहीं है उसका मैंने नहीं बताया है। बाकी आप जो है इंतजार करें, वेट करें। आपके अकाउंट के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोग यहाँ पर कहते हैं कि भाई हमारी सेटिंग के अंदर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो हमें इस तरह के प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। तो मैं आपको बता दूं ये प्रॉब्लम काफ़ी पर्सन को आ रही है, काफ़ी लोग इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। मेरे भी 1-2 अकाउंट है जिनमें इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है। तो आपको जो है बस इंतजार करना है, वेट करना है। वेट करने के बाद में आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी आने वाले नेक्स्ट अपडेट में। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपके पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।